Hello everyone, welcome to the video lecture series of Mathematics 4. The subject code is KAS302/KAS402. And here we are in lecture number 5 of unit number 3. So, in the previous lectures, basically हम लोग अब तक बात कर रहे हैं moments के बारे में कि central moment हो या raw moment हो या moment about origin हो या फिर जो हमने last lecture में बात की थी moment generating function कि आपको कोई भी function दे दिया जाए उससे भी आप central moments कैसे calculate कर सकते हैं. So now up to this lecture, before this lecture, यहाँ से आगे जाने से पहले मैं आपको जरूर suggest करूँगा कि आप लोग moment calculations किस तरह से हो सकता है उसमें अपने आप को comfortable करें, तभी आपको ये दोनों lectures जो आगे बनने वाले हैं, the different characteristic, how you can analyze your data और how you can conclude your about the distribution of your data, आप तभी बता पाएंगे. Right? So basically, इस lecture में जो हम बात करने वाले हैं, that is the one characteristic of our data, that is called skewness. What is skewness? Skewness किस तरह से measure की जाती है? क्या है skewness? और कौन-कौन से different methods हैं जो हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं? That is Karlsson method to measure skewness and method of moments to measure the skewness coefficients. तो चलिए अपना lecture start करते हैं इन सभी चीजों को जानने के लिए on skewness. So skewness. अब skewness क्या है? हमने first time बात की थी कि when the data is distributed, आप एक distribution create करते हैं and suppose that distribution कैसा होना चाहिए? We all want that the distribution is a symmetrical. तो अगर एक distribution symmetrical है, तो उस case में हम क्या बोलते हैं? All the frequencies are symmetrically distributed about the mean. यानी कि इस case में आपका mean हो, या mod हो, या median हो, all the three things are on the same point और आपका ये distribution कहलाता है symmetric distribution. But might possible आपका जो data given है, आपकी जो data series है, उसमें ऐसा distribution ना बन रहा हो. Might possible कि आपका left hand side पे जो है वो curve ज़्यादा बन जाए या right hand side पे curve ज़्यादा बन जाए, frequency ज़्यादा आ जाए. यानी कि there will be some distortion in this symmetrical distribution. तो जब distortion generate होता है, then हम लोग कहते हैं there will be a skewness. Skewness is nothing but the lack of this symmetrical distribution. Right? और जब skewness आपका आता है, तो this curve will be distorted like this, कि आपका right hand side पे tail आ जाए, या left hand side पे tail आ जाए, तो if the right hand side tail is here, that is called a positively skewed distribution, और अगर left handed side tail बन रहा है, then it is called a negatively skewed distribution. तो basically, skewness की एक line की definition क्या बनी? Skewness की definition बनी, skewness means lack of symmetry in a frequency distribution. Right? Or it is also defined in this way, that this is objective of measuring skewness is to estimate the extent to which a distribution is distorted from a symmetrical, perfectly symmetrical distribution. Right? कि skewness हम measure क्यों करना चाह रहे हैं? So that हम ये पता कर सकें कि हमारा जो curve है, इसमें कितना distortion आया है, कितना lack हो गई है, कितना हमारी symmetry से हम कितना दूर हैं, positively side जा रहे हैं, negatively side जा रहे हैं, कहाँ जा रहा है हमारा data? So that's why the skewness is very very important characteristic to tell something about your data. Right? अब skewness को measure कैसे करते हैं? ये तो हमने जान लिया skewness क्या है, measure क्यों करना चाहते हैं? But how can we measure the skewness? तो skewness को measure करने के लिए यहाँ पे पहला जो method है, that is called Karlsson method to measure skewness coefficient. जिसके अंदर आप straightforward ये formula use करते हैं कि Karlsson coefficient of skewness is calculated by arithmetic mean minus mode divided by standard deviation. Right, so अगर आपको question straight forward है जिसमें आपको arithmetic mean है, mod है, standard deviation है, then I will use this formula and calculate the coefficient of skewness. But एक और formula है यहाँ पे कि जो mod, median और हमने mean पढ़ा था, that related by a formula that is given as mod is equal to 3 into median minus 2 into arithmetic mean. यानी अगर mod को मैं substitute कर दूँ in terms of median and arithmetic mean over here, so ये value मुझे यहाँ पे बन जाएगी Karlsson coefficient of skewness becomes thrice common arithmetic mean minus median divided by standard deviation. तो दोनों ही formula आपके लिए valid हैं, आप चाहे इस formula का use कीजिए चाहे ये formula use कीजिए, depends on कि आपको question में क्या data दिया गया है, आपको किस तरह से calculation करनी है. So this is the direct formula to measure your skewness coefficient. तो जस्ट इस पे एक डायरेक्ट क्वेश्चन देखते हैं सो दैट हमारी अंडरस्टैंडिंग और अच्छी बन जाए. सो हियर इट इज अ डायरेक्ट क्वेश्चन बेस्ड ऑन दिस कि Karlsson कोफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस ऑफ ए डिस्ट्रीब्यूशन इज 0.32. सो दिस इज नथिंग बट दिस इज स्क्यूनेस कोफिशिएंट, जिसे मैंने यहाँ पे एस केपी से डिनोट किया है, केपी फॉर Karlsson.
ठीक है, एंड एस स्टैंड फॉर स्क्यूनेस. तो ये बेसिकली इस टाइम हमें एस के पी गिवन है, दिस इज 0.32. अब नेक्स्ट क्या गिवन है, नेक्स्ट कहते हैं इट्स स्टैंडर्ड डेविएशन इज 6.5, तो वी हैव गिवन स्टैंडर्ड डेविएशन दैट इज 6.5, एंड द मीन इज 29.9, सो वी हैव गिवन अर्थमेटिक मीन 29.6 एज पर द गिवन डेटा. नाउ इट सेज फाइंड द मॉड ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशन. सो स्ट्रेट फॉरवर्ड जो भी हमने फॉर्मुला देखा, व्हाट इज दैट, कि स्क्यूनेस कोफिशियंट इज इक्वल टू अर्थमेटिक मीन माइनस मॉड डिवाइडेड बाय स्टैंडर्ड डेविएशन. तो इस फॉर्मुले में मुझे स्क्यूनेस कोफिशियंट पता है, आई नीड दिस अर्थमेटिक मीन, आई हैव दिस स्टैंडर्ड डेविएशन, सो मैं यहां से बहुत सिंपली मॉड को कैलकुलेट कर सकता हूं बाय पुटिंग ऑल द वैल्यूज. तो जस्ट पुट ऑल द वैल्यूज इन दिस फॉर्मुला एंड चेक कीजिए कि आपकी मॉड वैल्यू 27.52 आ रही है या नहीं आ रही. दिस इज द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन, राइट. सो आई होप डायरेक्ट फॉर्मुला है, आप लोग जस्ट वैल्यू अटेम्प्ट करोगे और उसके बाद क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा. बट रिमेंबर वन थिंग जो मैं हमेशा स्टार्टिंग से कहता आ रहा हूं कि जस्ट ट्राई बाय योरसेल्फ, राइट. सो ये तो हो गई बात एक मेथड की, चलिए दूसरा मेथड भी देख लेते हैं किस तरह से स्क्यूनेस मेजर कर सकते हैं. सो स्क्यूनेस मेजर करने का सेकेंड मेथड डिपेंड करता है आपके मोमेंट्स पे. जी हाँ, जो हमने सेंट्रल मोमेंट पढ़े हैं उसी बेस पे हम स्क्यूनेस कैलकुलेट कर सकते हैं. एंड द फॉर्मुला टू कैलकुलेट द स्क्यूनेस कोफिशियंट वेन द मोमेंट्स आर नोन टू अस दैट इज गिवन बाय μ3 अपॉन अंडर रूट ऑफ μ2 की होल पावर 3. बेसिकली स्क्यूनेस के कोफिशियंट को यहाँ पे हम अंडर रूट ऑफ β1 से भी डिनोट करते हैं. सो यू कैन डायरेक्टली रिमेंबर दिस कि अंडर रूट ऑफ β1 इज इक्वल टू μ3 डिवाइडेड बाय अंडर रूट ऑफ μ2 पावर 3. तो अल्टीमेटली मुझे क्या चाहिए स्क्यूनेस कैलकुलेट करने के लिए, स्क्यूनेस कैलकुलेट करने के लिए आई नीड द सेंट्रल मोमेंट और उसमें भी थर्ड मोमेंट और सेकेंड मोमेंट चाहिए. अगर आई नो दीज टू मोमेंट देन आई कैन कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ स्क्यूनेस कोफिशियंट. इसीलिए मैंने आपको इस लेक्चर के स्टार्टिंग में बोला था कि यू हैव टू नो अबाउट द मोमेंट कैलकुलेशन, क्योंकि अब आपका क्वेश्चन कोई नया नहीं है. ऑलरेडी हम सारे क्वेश्चंस की कैटेगरी पीछे देख चुके हैं कि मोमेंट्स किस तरह से कैलकुलेट करना है और कौन से मोमेंट, सेंट्रल मोमेंट. तो सेंट्रल मोमेंट अगर मुझे पता है देन आई कैलकुलेट द स्क्यूनेस वैल्यू, अगर आपको क्वेश्चन में स्क्यूनेस पूछा जा रहा है उस केस में, राइट. जैसे यहाँ स्ट्रेट फॉरवर्ड डायरेक्ट क्वेश्चन मैंने यहाँ पे लिया हुआ है, वी हैव गिवन द फर्स्ट थ्री सेंट्रल मोमेंट्स ऑफ ए डिस्ट्रीब्यूशन आर 0, 15, -31. वी हैव टू फाइंड आउट मोमेंट कोफिशियंट ऑफ स्क्यूनेस. सी दिस, कि आपको यहाँ पे मेंशन भी है यू हैव टू कैलकुलेट द मोमेंट कोफिशियंट ऑफ स्क्यूनेस, राइट. सो डायरेक्टली आपको क्या गिवन है, वी हैव गिवन दिस इज μ1, दिस इज μ2 एंड दिस इज μ3. स्ट्रेट फॉरवर्ड स्क्यूनेस कैलकुलेट करना, दैट इज अंडर रूट ऑफ β1 इज इक्वल टू μ3 डिवाइडेड बाय अंडर रूट ऑफ μ2 क्यूब. स्ट्रेट फॉरवर्ड फॉर्मुला लगाइए, μ3 की वैल्यू पुट कीजिए, अंडर रूट ऑफ 15 की पावर 3. वंस यू गेट कैलकुलेट दिस वैल्यू यू विल गेट डाउन माइनस ऑफ 0.53, राइट. सो दिस इज द स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन जहां पे आपको मोमेंट्स गिवन है एंड वी हैव टू कैलकुलेट द कोफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस, राइट. इसी तरह से एक और प्रॉब्लम देख लेते हैं कि अगर हमें डेटा सीरीज गिवन है, राइट. यहाँ तो हमें डायरेक्टली सेंट्रल मोमेंट्स गिवन थे, अगर हमें डेटा सीरीज क्वेश्चन गिवन है, लाइक दिस क्वेश्चन जहां पे आपको एक रेगुलर इंटरवल क्लासेस गिवन है एंड वी हैव गिवन फ्रीक्वेंसी. सो इफ यू रिमेंबर, आपने ये वाला क्वेश्चन हमने अटेम्प्ट भी किया था इन माई लेक्चर नंबर 3. सो अगर आपने वहां से किया हो तो आप बहुत इजिली इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं. क्यों? क्योंकि स्क्यूनेस कैलकुलेट करने के लिए आई नीड मोमेंट्स, और मोमेंट का क्वेश्चन कैसे भी हो सकता है, डायरेक्ट हो सकता है, इनडायरेक्ट हो सकता है, डेटा सीरीज हो सकती है. सो वी कैन कैलकुलेट द स्क्यूनेस फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन एज यूजुअल, राइट. सो अगर आपको याद हो इस क्वेश्चन में हम मोमेंट्स कैसे कैलकुलेट करते थे, जी हाँ, वी विल लेट सबसे पहले मिड वैल्यू. सो इफ यू हैव गिवन अ रेंज देन मिड वैल्यू यहाँ पे हो जाएगी 5, दैट इज 10, दैट इज 15, दैट इज 20, दैट इज 25, दैट इज 30 एंड दैट इज 35, राइट. तो दिस बिकम माई एक्स. तो इसको हम टेबुलर फॉर्म में अरेंज कर लेते हैं. सो अगर टेबुलर फॉर्म में अरेंज करेंगे, आई गॉट दिस वैल्यू ऑफ एक्स 5, 10, 15, 20, देन हियर इज द फ्रीक्वेंसी गिवन. तो हियर इज द फ्रीक्वेंसी गिवन 18, 8, 15, 20, 32. आई हैव आल्सो अरेंज दिस वैल्यू, राइट. नाउ अब इस क्वेश्चन को मैंने यहाँ पे सॉल्व किया है विद द हेल्प ऑफ चेंज ऑफ स्केल मेथड. जी हाँ, जब हमारे पास एक्स की वैल्यू लंबी होती है, ज्यादा बिगर होती है, तो उस केस में हम अपना चेंज ऑफ स्केल यूज कर लेते हैं सो दैट हमारी कैलकुलेशन थोड़ी इजियर वे में चली जाए, राइट. सो चेंज ऑफ स्केल अगर आपको याद हो तो यू इज इक्वल टू हम क्या मानते थे, एक्स माइनस ए डिवाइड बाय ए, जहां पे ए इज कॉल्ड एज्यूम मीन, राइट. ए इज नथिंग बट द एज्यूम मीन. और एज्यूम मीन कैसे कैलकुलेट करेंगे, इफ दीज आर द मिक्सड वैल्यू, राइट, वैल्यू ऑफ एक्स, तो यहाँ पे एज्यूम मीन क्या हो जाएगा, दिस इज माई एज्यूम मीन दैट इज 20, बिकॉज द नंबर्स आर ऑड. और ऑड के केस में हम लोगों ने पढ़ा था n+1/2 आइटम, ये हमारा हो जाता है एज्यूम मीन.
राइट. सो वी आर टेकिंग 20 एज अ मीन. तो मैंने इसलिए यहाँ पे लिखा है x माइनस 20 एंड हियर इज द रेगुलर इंटरवल 5 एंड 10, 5, 10 एंड 15, 5. तो इंटरवल इज 5. सो आई कैन कैलकुलेट द u ओवर हियर. और जैसे कि हमने पहले ही पढ़ा है कि जब हम एज्यूम मीन जो कि इक्वल टू मीडियन लेते हैं तो हमारा ऑलवेज u क्या आता है, u का समेशन जो होता है दैट इज ऑलवेज 0. नाउ अब इस चेंज ऑफ स्केल यानी जब हम वेरिएबल लेट कर लेते हैं यू के बेस पे हम अपने मूवमेंट्स कैलकुलेट करते हैं तो वी विल कैलकुलेट द मूवमेंट अबाउट एनी पॉइंट एंड दैट पॉइंट इज बेसिकली व्हाट, दैट पॉइंट इज यू. और हमारे फॉर्मूले क्या हो जाते हैं, हमारे फॉर्मूले हो जाते हैं यू एन डैश इज इक्वल टू समेशन एफ यू डिवाइड बाय समेशन एफ दैट इज नथिंग बट कैपिटल एन इंटू एच, म्यू टू डैश इज इक्वल टू दिस वन, म्यू थ्री डैश इज इक्वल टू दिस वन. यानी कि क्या कैलकुलेट करना है, आई नीड दिस एफ यू, आई नीड दिस एफ यू स्क्वायर, आई नीड दिस एफ यू क्यूब. यहां मैंने एफ यू फोर कैलकुलेट नहीं किया अगर आप इस क्वेश्चन को कंपेयर करेंगे प्रीवियस लेक्चर क्वेश्चन से, बिकॉज यहां जो हम कैलकुलेट कर रहे हैं यहां हम कैलकुलेट कर रहे हैं स्क्यूनेस. और स्क्यूनेस का फॉर्मूला क्या कहता है, स्क्यूनेस का फॉर्मूला कहता है म्यू थ्री डिवाइड बाय म्यू टू क्यूब अंडर रूट. सो दैट्स वाई मुझे केवल म्यू थ्री ही रिक्वायर्ड है, इसलिए मैं इस टेबल में म्यू फोर कैलकुलेशन नहीं शो कर रहा हूं. आई एम ओनली शोइंग एफ यू स्क्वायर एंड एफ यू क्यूब. राइट. सो यहां मैंने टेबल में कंस्ट्रक्ट किया एफ यू, एफ हमारे पास है, यू हमारे पास है, वी कैन कैलकुलेट, देन एफ यू स्क्वायर, देन एफ यू क्यूब, समेशन समेशन समेशन, सभी वैल्यू का समेशन ले लिया सो दैट हम यहाँ पे इजिली कैलकुलेशन कर सकें. सो जस्ट अब हमें वैल्यू सब्सटीट्यूट करनी है. अगर मुझे म्यू वन डैश कैलकुलेट करना है तो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ म्यू वन डैश, बिकम समेशन एफ यू, दिस इज माइनस ऑफ टू डिवाइडेड बाय समेशन एफ दैट इज 120 मल्टीप्लाई बाय 5. सो यू विल गेट आफ्टर सॉल्विंग यू विल गेट द वैल्यू ऑफ म्यू वन डैश एंड दैट इज इक्वल टू माइनस 0.083. तो दिस वैल्यू जो आपके पास आएगी दैट इज माइनस 0.083. सिमिलरली जब म्यू टू डैश कैलकुलेट करेंगे सो दिस कम्स आउट टू बी 60 एंड जब म्यू थ्री डैश कैलकुलेट करेंगे तो दिस कम्स आउट टू बी माइनस 64.5. राइट. अब जब मैं तीनों वैल्यू आ गई मेरे पास तो उसके बाद अल्टीमेटली मुझे तो स्क्यूनेस चाहिए और स्क्यूनेस चाहिए उसके लिए सेंट्रल मूवमेंट चाहिए. सो अब सेंट्रल मूवमेंट कैसे कैलकुलेट करते थे तो उसके भी फॉर्मूले मेरे पास है. व्हाट आर द फॉर्मूलाज, सेंट्रल मूवमेंट सेज म्यू वन तो हमेशा जीरो होता है और म्यू टू की वैल्यू क्या होती है, म्यू टू डैश माइनस म्यू वन डैश स्क्वायर. सो यहां से कैलकुलेट कीजिए, देन म्यू थ्री कैलकुलेट कीजिए, दिस इज गिवन बाय द फॉर्मूला म्यू थ्री डैश माइनस थ्री म्यू वन डैश म्यू टू डैश प्लस टू म्यू वन डैश क्यूब. तो यहां से आपकी कैलकुलेशन आ जाएगी. एंड देन जब आपके पास म्यू टू और म्यू थ्री आ जाएंगे, राइट, व्हेन वी गॉट द वैल्यू ऑफ म्यू टू एंड वी गॉट द वैल्यू ऑफ म्यू थ्री, उसके बाद हम लोग अपना कोफिशियंट ऑफ स्क्यूनेस कैलकुलेट कर सकते हैं एंड दैट इज नथिंग बट स्क्यूनेस कोफिशियंट इज इक्वल टू म्यू थ्री ओवर अंडर रूट ऑफ म्यू टू क्यूब. जस्ट पुट द वैल्यू, कैलकुलेट द रिजल्ट. राइट. अब ये क्वेश्चन जो मैंने आपको यहां बताया है ट्राई कीजिएगा खुद से. अगर आपने खुद से किया है बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं भी किया केवल आप अगर लेक्चर सुन रहे हैं तो आपको मेरी एडवाइस यही है कि एक बार क्वेश्चन खुद से जरूर पूरा सॉल्व कीजिए तभी आपका कॉन्फिडेंस बहुत अच्छे से बनने वाला है. राइट. विद दिस स्क्यूनेस पार्ट आपका ओवर होता है. स्क्यूनेस पे कैलकुलेशन मेनली इस मूवमेंट मेथड पे ही आती है, दैट्स व्हाई मैंने बोला था मूवमेंट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. राइट. अब इसी तरह से सेकेंड एक और कैरेक्टरिस्टिक है जो हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे, दैट इज कॉल्ड कुर्टोसिस. राइट. कुर्टोसिस अपने आप में क्या है, किस तरह से कैलकुलेट किया जाता है, क्या बताता है हमें डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में, जानने के लिए बने रहिए मेरे साथ. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में. थैंक यू.